हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे 10 जंगली जानवरों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। तो चलिए बच्चों, वीडियो को शुरू करते हैं। ये है लायन, LION, लायन। लायन मतलब शेर। ये है टाइगर, TIGER, टाइगर मीन्स बाघ। ये है एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी। ये है बियर, BEAR, बियर मीन्स भालू। ये है जिराफ, GIRAFFE, जिराफ। जिराफ मीन्स जिराफ। ये है फॉक्स, FOX, फॉक्स। फॉक्स मीन्स लोमड़ी। ये है वोल्फ, WOLF, वोल्फ मीन्स भेड़िया। ये है डियर, DEER, डियर। डियर मीन्स हिरन। ये है क्रोकोडाइल, CROCODILE, क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ। ये है मंकी, MONKEY, मंकी। मंकी मतलब बंदर।